अरे यार ये कुल काव लेके आ। अरे ससुर कथरिया होके जाने रात रुक एक बार है। तू तो हमेशा बहुलावन मेरे पतुआ था। आगे तो रे एक सवाल आया। हाँ डॉक्टर साहब। लो डॉक्टर साहब देखो पैसों भी के खसिया सही कही दी। इनके के इलाज है, इनके पूरा फेफड़वा चेंज करे पड़े। अरे यार ये तो शुरू हो गया। एक काम करो का लेके जाओ ऊपर, हम एकटू बीपी का मरीज होगा चेक करके आइए। अरे यार मतलब ठीक है डॉक्टर साहब हमने ऊपर लेके जाएगा। तू कहा यार पापा मार खवाई दे तो हर जगह ही। चलो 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 डॉक्टर साहब कहीं नहीं 10-15 मिनट में पहुंची तब तक तू बैठो। हाँ चलो। काव देखा था यार कहाँ गयो? अरे यार बाबा ये क्या करा था यार? ये ना समझ में थोड़ा सा आप परेशान करे बाबा इधर से। यार बाबा तू तो मार खवाई दे खड़ा हो। डॉक्टर से गई शिकायत करे। अरे यार तू अंदर का बात भूल जाता। अरे देखन मुड़िए खराब होई गए। डॉक्टर साहब अब तो कौन पेशेंट हम छेड़त बा ऐसे सफाई नहीं हो पाई। अरे वो खसियाला बुड्ढवा हुआ है ओका चूतियो हम बताए कि बहुत बड़ा चूतिया। अब तू इलाजवा कराई लियो ताकि तोहर खसिया सही हो जाए। अरे तो एक हाथ फेफड़ा चेंज करे खाए। अरे तो फेफड़ा चेंज करेगा तो थोड़ी ना ऐसे उठाए के चेंज कर दी तो कैसी हथवा डाल के करी है? हथवा डाले तो ऐसा रही कि तुम्हें पहले बेहोश हो। वाकई में यार तो पापा बहुत बड़ा छिल रहा है यार। अरे यार दिमाग सरकार नहीं से। अरे डॉक्टर साहब अरे डॉक्टर साहब इलाज करवा दे बाबा ने करवा दे आप। हाँ रुक तो खांसी में जड़ से खत्म कर दे। ये बुढ़ो मौत आता है। रुक हीलिंग आते अब ते अपन खांसी भगवान के पास सही कराए। अरे डॉक्टर साहब रहा डॉक्टर हाँ भैया। अरे यार डॉक्टर साहब को का मार दिया बलिया। ये कर बदला हम डॉक्टर साहब से लई कर रहा है। डॉक्टर साहब कहीं खसिया सम गाड़ियां फाड़ दिया भाई।